दास का उल्टा बानी, पहले खाने तब असला में। तो चलिए मैं आपको एक अच्छा सब्जेक्ट सुनाते हैं। तो चलिए नमस्ते। हम कुछ नहीं समझते। तो चलिए हम आपको सुनाते हैं बुड़बक नंबर 12, जो बहुत छोड़ के सार के दबारो। तो आपको हम सुनाते हैं गजब हो गया। कि कहते हैं कि गजब हो गया, किधर हो गया हमको पता नहीं है, इधर हो गया। तो हाँ, तो मैं कल कहीं पर जा रहा था। एक बूढ़ा सा एक व्यक्ति आ रहा था उधर से ठेला चलाते हुए, यानी वो रिक्शा नहीं होता है, वही रिक्शा चलाते हुए आ रहा था। और एक इधर से बहुत बड़ा बिजनेसमैन एक अपने बाइक से उसी रास्ते से जा रहा था। उसने बोला, ताऊ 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 एक खिल्ली। तो ताऊ ने तो बोल दिया, नहीं वो व्यक्ति बोल दिया, अरे यार अपने मन में बोला, उसको सुना के नहीं, यार इतना बड़ा है यार, यार मेरे से खैनी मांग। अब क्या करें, चलो ठीक है दे देते हैं।